हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे क्लास 3 हिंदी चैप्टर 4 बयां हमारी चिड़िया रानी का क्वेश्चन आंसर। जैसे कि आप सभी को पता है, पार्ट 1 में हमने इस कविता को पढ़ लिया था और इसका मीनिंग अच्छी तरह से समझ लिया था। ये है उस वीडियो का पार्ट 2 और इस वीडियो में आज हम कंप्लीट करने वाले हैं इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर। तो देर किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बातचीत के लिए फर्स्ट क्वेश्चन, चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है? तो बच्चों, आपको इस पिक्चर में देखना है और बताना है कि आपको क्या क्या दिखाई दे रहा है इस चित्र में। ठीक है, तो क्या क्या दिखाई दे रहा है बताइए। ये एक घोंसला है, इसमें एक चिड़िया है और एक चिड़िया का बच्चा है, बादल हैं, ये देखिए बादल हैं, और ये पेड़ की डाली है। तो इसे वर्ड में लिखेंगे तो इसका उत्तर होगा, हमें चित्र में घोंसला, चिड़िया, चिड़िया का बच्चा, पेड़ की डाली और बादल दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह किस पक्षी का घोंसला है? तो आप ये पिक्चर देख सकते हैं, ये घोंसला किस पक्षी का है? तो इसका उत्तर होगा, यह बयां पक्षी का घोंसला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके अनुसार घोंसले में बैठी बयां क्या सोच रही होगी? इसका उत्तर होगा, बयां घोंसले में बैठकर दाना लाने और बच्चों की सुरक्षा के बारे में सोच रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिड़िया अपना घर बनाने के लिए तिनके कहाँ से लाती होगी? तो इसका उत्तर है, चिड़िया अपना घर बनाने के लिए तिनके खेतों, बगीचों और पेड़ों के आसपास से लाती होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपने किन किन पक्षियों के घोंसले देखे हैं? तो इसका उत्तर होगा, मैंने कबूतर, कौवा और गोरैया का घोंसला देखा है। नेक्स्ट, सोचिए और लिखिए। फर्स्ट, बयां रानी अपना घोंसला तिनकों से बनाती है। हम अपना घर बनाते समय किन किन वस्तुओं का उपयोग करते हैं, सोचकर लिखिए। जब बयां चिड़िया अपना घोंसला बनाती है तो वो तिनकों का इस्तेमाल करती है ना, तिनका से अपना घोंसला बनाती है। उसी तरह जब हम अपना घर बनाते हैं तो हम किन किन चीजों का इस्तेमाल करते हैं वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो बताइए क्या क्या चीजों का इस्तेमाल करते हो आप? ईंट, सीमेंट, बालू, पानी, लोहा, लकड़ी, ये सभी चीजों का हम इस्तेमाल करते हैं। तो इसे हम शब्दों में लिखेंगे। तो इसका उत्तर होगा, हम अपना घर बनाने के लिए ईंट, सीमेंट, बालू, पानी, लोहा और लकड़ी का उपयोग करते हैं। तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़िए, समझिए और रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो आपको खाली स्थान यहाँ पर भरना है। ठीक है, तो यहाँ पर 2 कॉलम दिए गए हैं, ये देखिए। इस कॉलम में आपको बयां के काम लिखने हैं कि बयां दिन भर क्या करते रहती है, और इस कॉलम में आपको आपके काम लिखने हैं कि आप दिन भर क्या क्या काम करते हो। ठीक है, तो यहाँ पर एक काम लिखा हुआ है दाना लाना, तो बयां दाना लाती है। सेकेंड, घोंसला बनाना, है ना, बयां घोंसला बनाती है। थर्ड, अंडे देना, बयां चिड़िया अंडे देती है। फोर्थ, बच्चों की देखभाल करना, तो बयां अपने बच्चों की देखभाल भी करती है। तो ये थे बयां के काम, और इधर लिखेंगे आपके काम। तो एक दिया हुआ है, स्कूल के लिए तैयार होना, आप स्कूल जाने के लिए तैयार होते हो। नेक्स्ट, गृह कार्य करना, आप अपना होमवर्क करते हो। गृह कार्य मतलब होमवर्क। ठीक है। नेक्स्ट, पढ़ाई करना, आप पढ़ाई करते हो, स्कूल जाते हो, वहाँ पर पढ़ते हो, घर में आकर फिर पढ़ते हो, है ना, तो ये पढ़ाई करने का काम आप करते हो। नेक्स्ट, घर में बड़ों की मदद करना, घर में आप अपने बड़ों की मदद करते हो, उन्हें किसी भी काम में आपकी मदद चाहिए तो आप उनकी मदद करते हो। ठीक है, तो ये थे आपके काम और इधर है बयां के काम। तो ये आप आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट, शब्दों का खेल। फर्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए शब्दों को उलटकर लिखिए और नए शब्दों का आनंद लीजिए। तो ये सभी शब्द दिए गए हैं, इसे हमें उलट कर लिखना है। ठीक है, उलट कर कैसे? ना, दी, तो दी को पहले लिखना है और ना को बाद में लिखना है, तो बन गया दीन। उसी तरह सभी शब्दों को हमें लिखना है। तो चलिए लिखते हैं इसे। बस, सब, बस को उल्टा करेंगे तो सब हो जाएगा। दबा, दबा को उल्टा करेंगे तो बाद। खीरा, खीरा को उल्टा करेंगे तो राखी। नीरा, नीरा को उल्टा करेंगे तो रानी। रीना,
रीना को उल्टा करेंगे तो नारी। ठीक है, तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट, नीचे लिखे विपरीत अर्थ वाले शब्दों का मिलान कीजिए। तो यहाँ पर विपरीत अर्थ को मिलाना है, मतलब कि उल्टे शब्द। फर्स्ट, दूर। दूर का उल्टा होता है निकट। निकट मतलब पास, तो दूर को हम निकट से मिलाएंगे। नेक्स्ट, ऊंची। ऊंची का उल्टा होता है नीची, तो ऊंची को नीची से मिलाएंगे। नेक्स्ट है रोना। रोना का उल्टा होता है हंसना, तो रोना को हंसना से मिलाएंगे। नेक्स्ट, ठंडा। ठंडा का उल्टा होता है गर्म, तो ठंडा को गर्म से मिलाएंगे। तो ये रहा आंसर। ठीक है, तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट, नीचे दिए गए शब्दों में से तुक मिलने वाला शब्दों को ढूंढकर लिखिए। तो ये देखिए, इस कॉलम में कुछ शब्द दिए गए हैं। ठीक है, तो इन शब्दों में जिनका तुक मिल रहा है ऐसे शब्द को चुनकर लिखना है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है रानी, पीछे के शब्द मिल रहे हैं ना, नी। पानी, नी, है ना, इनका साउंड एक जैसा आ रहा है, रानी, पानी, तो इसको बोलते हैं तुक मिलना। ठीक है, लास्ट का शब्द मिल रहा है। तो ऐसे शब्द को ढूंढकर हमें एक जैसा शब्द होगा जिसका तुक मिल रहा होगा वैसे शब्द को यहाँ पर लिखना है। तो चलिए इसे पूरा करते हैं। नेक्स्ट, लाती, बनाती, तो इसे हम यहाँ पर लिखेंगे लाती, बनाती। नेक्स्ट, आकर, लाकर, तो इसे हम यहाँ पर लिखेंगे आकर, लाकर। नेक्स्ट, कहेंगे, रहेंगे, तो इसे हम यहाँ लिखेंगे कहेंगे, रहेंगे। नेक्स्ट, जब, तब, तो इसे हम यहाँ लिखेंगे जब, तब। नेक्स्ट, तिनके, जिनके, तो यहाँ पर जगह देना भूल गए शायद, तो आप यहाँ पर साइड में लिख लीजिएगा तिनके, जिनके। ठीक है, तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट, कविता को पढ़कर पंक्तियाँ पूरी कीजिए। फर्स्ट, तिनके लाकर लटकाती, तो यहाँ पर होगा तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती। ठीक है। नेक्स्ट, तुझको दूर भर देंगे, तो इसका आंसर होगा तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे। ठीक है, तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट, जब एक हो तो वह तिनका कहलाता है और अनेक हो तो तिनके। नीचे दिए गए एक वचन शब्दों के बहुवचन रूप लिखिए। तो देखिए, जब एक तिनका रहता है तो उसे हम तिनका कहते हैं, लेकिन जब बहुत सारे तिनके रहते हैं तो उसे हम कहते हैं तिनके। जब एक तिनका था तो वो एक वचन था उस तिनका का, जब बहुत सारा तिनका था उसे हमने तिनके कहा, तो वो तिनके बहुवचन होते हैं। ठीक है, तो उसी तरह यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं जिनके हमें बहुवचन लिखने हैं। तो चलिए इसे पूरा करते हैं। फर्स्ट, तिनका, तिनका का बहुवचन होता है तिनके। नेक्स्ट, दाना, दाना का बहुवचन होता है दाने, तो हम यहाँ लिखेंगे दाने। नेक्स्ट, अंडा, अंडा का बहुवचन होता है अंडे, तो हम यहाँ लिखेंगे अंडे। नेक्स्ट, बच्चा, बच्चा का बहुवचन होता है बच्चे, तो हम यहाँ लिखेंगे बच्चे। तो आप ये आंसर देख लीजिए। वेरी गुड। नेक्स्ट, खेल खेल में। फर्स्ट, कविता में आए शब्दों को खोजकर उन पर घेरा लगाइए। तो इस बॉक्स में देखिए यहाँ पर बहुत सारे शब्द छुपे हुए हैं। ठीक है, इन्हें आपको ढूंढना है और उसे घेरा लगाना है उन शब्दों को जो कविता में आए हुए हैं। तो बहुत ही मजा आने वाला है। चलिए इसे पूरा करते हैं। तो यहाँ देखिए हमें पहला वर्ड मिला चिड़िया, तो यहाँ चिड़िया में हम रेखा बना देंगे। नेक्स्ट, यहाँ पर मिल रहा है सिखाती, तो यहाँ हम लिखेंगे सिखाती। नेक्स्ट शब्द हमें मिल रहा है ठंडा, तो ठंडा में हम घेरा बना देंगे। नेक्स्ट है होज, होज में हम घेरा बना देंगे। वेरी गुड। नेक्स्ट है तिनका, तिनका में हम घेरा बना देंगे। नेक्स्ट है डाली, तो डाली में हम घेरा बना देंगे। नेक्स्ट है ऊंची, ऊंची में हम घेरा बना देंगे। नेक्स्ट है पानी, पानी में हम घेरा बना देंगे। नेक्स्ट है निगरानी, निगरानी में हम घेरा बना देंगे। और उसके बाद नेक्स्ट है अंडा, अंडा में हम घेरा बना देंगे। तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट, पाठ में बयां रानी नदियों से पानी लाती है,
वह नदियों के अतिरिक्त कहाँ कहाँ से पानी लाती होगी, रिक्त स्थानों में लिखिए। तो जैसे कि इस पाठ में बताया गया कि बयां चिड़िया नदियों से पानी लाती है, तो नदियों के अलावा और वो कहाँ कहाँ से पानी लाती होगी वो आपको खाली स्थान में लिखना है। चलिए इसे लिखते हैं। फर्स्ट नदी तो दिया हुआ है, सेकंड हम लिखेंगे तालाब, नेक्स्ट लिखेंगे झील, नेक्स्ट समुद्र, नेक्स्ट झरना, नेक्स्ट कुआं, नेक्स्ट हौज। तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट अपनी मनपसंद चिड़िया का चित्र बनाइए और इसमें रंग भरिए। तो आपको यहाँ पर खाली स्थान दिया गया है, यहाँ पर आपको अपनी मनपसंद चिड़िया, तोता, कबूतर, मोर, आपको जो भी पक्षी पसंद है उसका चित्र आपको बनाना है यहाँ पर और उसमें रंग भरना है। ठीक है, तो मैं आपको एक चित्र दिखा देती हूँ तोता का, आप उसे भी बना सकते हो या फिर आपको जो भी पक्षी पसंद आए वो आप बना सकते हो। ठीक है, तो ये देखिए, ये है तोता का चित्र। ठीक है, नेक्स्ट आओ बयां के लिए घर बनाएं। केतकी बयां के लिए घर बना रही है। कर्म से बताइए कि उसे क्या पहले करना चाहिए और क्या बाद में। तो यहाँ पर सारा स्टेप लिखा हुआ है कि बयां चिड़िया के लिए घर बनाने के लिए कौन कौन सा स्टेप लेना पड़ेगा, लेकिन ये स्टेप इधर उधर से लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये यहाँ पर आपको बताना है कि केतकी को पहले क्या करना चाहिए, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, ताकि बयां का घर बन सके। तो चलिए इसे सीक्वेंस वाइज लिखते हैं। फर्स्ट ये होगा, केतकी ने सोचा कि उसे बयां के लिए घर बनाना चाहिए, तो हम यहाँ लिखेंगे 1। नेक्स्ट ये होगा, केतकी ने माँ से गत्ते, कील, कुछ कतरने और कैंची मांगी, तो यहाँ हम लिखेंगे 2। नेक्स्ट स्टेप ये होगा, केतकी ने माँ की मदद से एक सुंदर सा घर बनाया, 3। नेक्स्ट होगा, केतकी ने बयां के लिए बनाए घर पर रंग लीपा, तो यहाँ पर 4 लिखेंगे। नेक्स्ट ये होगा, केतकी ने चिड़िया के घर को अपने दादाजी की मदद से पेड़ की टहनी पर टांग दिया, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 5। नेक्स्ट ये होगा, नन्ही चिड़िया केतकी के बनाए घर में चली गई, तो हम यहाँ लिखेंगे 6। तो ये आंसर देख लीजिए, मैंने नंबरिंग कर दिया है। ठीक है, नेक्स्ट भूल भुलैया। चित्र में दी गई पक्षियों की भूल भुलैया में घर ढूंढने में चिड़िया के बच्चों की सहायता कीजिए। तो यहाँ पर भूल भुलैया रास्ता दिया गया है। ठीक है, तो हमें चिड़िया को उसके घोंसले तक पहुँचाना है, तो चलिए पहुँचाते हैं उसे। तो ये रही पक्षी और ये रही उसका घोंसला, तो चलिए इस पक्षी को उसके घोंसले तक पहुँचाते हैं। इस रास्ते से आएगी, इस तरफ नीचे उतरेगी, फिर इधर आएगी, फिर इधर से नीचे उतरेगी, फिर इधर जाएगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर ऐसे आएगी, फिर नीचे उतरेगी, फिर ऐसे आएगी, फिर ऐसे आएगी, फिर ऐसे आकर फिर ऐसे नीचे उतरकर फिर अपने घोंसले में चली जाएगी ये चिड़िया। तो ये देखिए, हमने इस चिड़िया को उसके घोंसले तक पहुंचा दिया। ये तो आप ये आंसर देख लीजिए। वेरी गुड। नेक्स्ट, नीचे दिए गए चित्र को देखकर बताइए कि बयां और इस बच्ची के बीच क्या बातचीत हो रही होगी। तो ये देखिए, ये एक बच्ची है और इधर बयां चिड़िया है, तो आपको देखकर बताना है कि ये बच्ची और चिड़िया के बीच में क्या बातचीत हो रही होगी। तो चलिए इसे पूरा करते हैं। तो ये देखिए, ये बच्ची बयां से बोलती है, बयां तुम कितनी सुंदर हो, तुम बहुत मेहनत करती हो और कितना सुंदर घर बनाती हो, क्या तुम्हें अपना घोंसला पसंद है। तभी बयां चिड़िया बोलती है, मैंने इस घोंसले को तिनका तिनका जोड़कर बनाया है, मुझे अपना घोंसला बहुत पसंद है। ये छोटी सी बातचीत होती है इस बच्ची और इस बयां चिड़िया के बारे में। तो आप ये आंसर देख लीजिए। नेक्स्ट, आइए बनाएं आवश्यक सामग्री। पुराने समाचार पत्र या पुराने कैलेंडर, कैंची, गोंद, पुराने बटन, स्केच पेन, रंगीन कागज, गोल आकार के लिए एक चूड़ी। तो ये सभी सामान आपको इकट्ठा कर लेना है, उसके बाद हम कुछ बनाने वाले हैं। तो चलिए आपको बताती हूँ। तो बच्चों, सबसे पहले आपको एक कैलेंडर या फिर
पेपर में से एक गोल आकार का पेपर कट कर लेना है। फिर उसे डबल फोल्ड करके इस तरह करना है और एक तरफ रख देना है। उसके बाद थर्ड स्टेप है, एक नया पेपर लेना है और उसे इस तरह मोड़ना है। ठीक है, इस तरह देखिए, इस तरह मोड़कर इस तरह हो गया। ये देख सकते हैं, पूरी तरह मोड़ने के बाद कुछ इस तरह दिख रहा है ये पेपर। फिर इस पेपर को इस तरह आपको बीच से मोड़ देना है। ठीक है, और फैला देना है दोनों किनारों को। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको इस शेप में थोड़ी सी छेद करनी है, इसमें आंखें बनानी है और एक चोंच लगाना है। उसके बाद ये जो आपने पंख बनाया है उसे आपको इस छेद में घुसा देना है। ठीक है, पूरी तरह घुसाने के बाद आपका कुछ इस तरह चिड़िया बनकर रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो फाइनल इस तरह का चिड़िया बनकर तैयार हो जाएगा, जिसे आप कहीं पर भी लटका सकते हो या इसके साथ खेल सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट बूझो तो जाने। तो नेक्स्ट पहेली दी गई है, चलिए इसे देखते हैं। हरे वस्त्र और लाल चोच है रटना जिसका काम, कुतर कुतर कर फल खाता है लेता हरि का नाम। तो ऐसा कौन है जो हरे रंग का रहता है और जिसका चोंच का रंग लाल है और जो रटते रहता है और कोई भी फल या कोई भी चीज कुतर कुतर कर खाता है और हरि का नाम लेते रहता है। हरि, जय श्री राम, राम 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 राम, इस तरह नाम लेते रहता है। तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर है तोता। तोता है ना, हरे रंग का रहता है, चोंच लाल होता है और फल कुतर कुतर के खाता है, हरि का नाम लेता है और रटते रहता है कोई भी बात को। ठीक है, तो इसका उत्तर होगा तोता। नेक्स्ट, कंठ सुरीला रंग से काली, सबके मन को भाती, बैठ पेड़ की डाल पर जो सबको गीत सुनाती। ऐसा कौन है जिसका कंठ सुरीला है? ठीक है, मतलब कि वो गाना गाती है और रंग काला है, तो उसका आवाज मीठा है, इसलिए वो सभी को मन को भाती है, सभी उसको पसंद करते हैं। तो वो पेड़ की डाल पर बैठकर सबको गाना सुनाती है। तो कौन है वो? कोयल। कोयल ही एक ऐसी पक्षी है जो गाना गाती है, जिसकी आवाज सबको पसंद आता है। ठीक है, तो इसका उत्तर है कोयल। नेक्स्ट, बड़े सवेरे घर की छत पर मिलता गाँव गाँव, काले रंग का पक्षी होता करता काँव काँव। तो वो कौन सा पक्षी है जो काँव काँव करता है? बताइए। कौवा। ये तो बहुत ही इजी था, है ना? तो इसका उत्तर होगा कौवा। तो बच्चों, इसी के साथ हमने इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट कर लिया। तो देखा जाए तो हमारा ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। हमने कविता भी पढ़ लिया, उसका मतलब भी समझ लिया, फिर क्वेश्चन आंसर भी आज कंप्लीट कर लिया, है ना? तो वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी इस चैप्टर को पढ़कर मजा ले सके। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।